तो दोस्तों स्वागत है हमारे YouTube चैनल जलसा डेमरोथ में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे जो आपका जो सैमसंग ग्रू मोबाइल फ़ोन है उसमें फ्रेंड जो है कि बार बार एक मैसेज आता है एंड वो बीप बीप की कुछ जो है कि उसमें साउंड जो है कि बार बार आती है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करने के लिए आपको आपकी जो मैसेज है सिंपली आपको उसी पर जो है कि क्लिक कर देना है। एंड मैं आपको फ्रेंड जो है कि दिखा देता हूँ कुछ इस टाइप का जो है कि मैसेज जो है कि बार बार आ रहा है इस पर। तो दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का जो है कि आपके सामने एक मैसेज आएगा यानी कि वीआई मेनू। तो सिंपली आपको जो ओके वाला बटन है सिंपली आपको इसी पर क्लिक कर देना है। एंड क्लिक करने के बाद पहले आपको इसको जो है कि डिलीट कर लेना है। तो आपको सिंपली मेनू वाले आइकन पर जाना है एंड जाने के बाद आपको यहाँ पर एप्लीकेशंस के नाम से एक जो है कि फोल्डर मिल जाएगा। तो सिंपली आपको इसी पर क्लिक कर देना है। एंड क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर जो सिम नंबर 1 एंड सिम नंबर 2 एंड जिस भी सिम में जो है कि ये जो वॉइस मैसेज है ये बार बार आ रहा है तो आपको उसी सिम को जो है कि सेलेक्ट कर लेना है। एंड करने के बाद सिंपली आपको उसी पर प्रेस कर देना है। एंड प्रेस करने के बाद यहाँ जो फर्स्ट ऑप्शन है फ्लैश, तो सिंपली फ्लैश पर आपको ओके कर देना है। एंड ओके पर आपको जो है कि एक्टिवेशन यहाँ आपको जो है कि फर्स्ट ऑप्शन एक्टिवेशन के नाम से सिंपली मिल जाएगा। एंड आपको ओके पर क्लिक करना है। एंड यहाँ आपके सामने एक है एक्टिवेट एंड सेकंड है डीएक्टिवेट। तो सिंपली आपको डीएक्टिवेट पर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ प्रेस ओके टू कंटिन्यू द डीएक्टिवेशन प्रोसेस। यदि आप इस जो प्रोसेस है डीएक्टिवेशन की इसको आप जो है कि कंटिन्यू करना चाहते हो तो आपको ओके पर क्लिक करना है। एंड मैं सिंपली यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देता हूँ। एंड ओके पर क्लिक करने के बाद जो हमारी प्रॉब्लम है तो दोस्तों वो हो चुकी है सॉल्व। अब जो हमें जो बार बार यानी कि वॉइस जो मैसेज है वो आ रहा है एंड अब वो जो है कि नहीं आएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें। कोई भी सवाल है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय। थैंक यू सो मच।